अगर आप हर 2 हफ्ते में सर्दी, जुकाम, गला खराब, थकान, वीकनेस फ़ील करते हो, तो समझ लो सिर्फ वेदर नहीं, इम्यूनिटी वीक हो रही है। और इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करना रॉकेट साइंस नहीं है, बस कुछ सही फूड्स का डेली डाइट में ऐड करना होता है। आज का वीडियो टॉप 5 इम्यूनिटी बूस्टिंग फूड्स पर है, जो हम सबके किचन में ईज़िली मिल जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट, तुलसी अदरक। सबसे पहला, ये फूड नहीं है, ये एक नेचुरल मेडिसिन है। तुलसी वायरस, बैक्टीरिया और फंगस से बॉडी को शील्ड करती है। अदरक बॉडी के अंदर इन्फ्लेमेशन को कंट्रोल करता है। अगर आप हर सुबह 1 कप तुलसी अदरक वार्म ड्रिंक लेते हो, तो कोल्ड कफ इन्फेक्शन आपके आसपास भी नहीं आएगा। कैसे लेना है? 1 गिलास गर्म पानी में 4 से 5 तुलसी के पत्ते, हाफ इंच अदरक, 5 मिनट बॉईल करें और उसके बाद स्ट्रेन करके सिप सिप करके पिए। सेकंड है हल्दी। हल्दी को गोल्ड ऑफ आयुर्वेदा इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसमें करक्यूमाइन होता है, जो डब्ल्यूबीसी सेल्स को एक्टिवेट करता है। वही सेल्स वायरस और इन्फेक्शन से फाइट करते हैं। रात में 1/4 टेबल स्पून हल्दी दूध में लो। काली मिर्च की 1 पिंच जरूर ऐड करो, ताकि बॉडी उसको सही से अब्जॉर्ब करे। हल्दी और काली मिर्च का जो कॉम्बो है, वो इम्यूनिटी बूस्टिंग के लिए बेस्ट है। आंवला। आंवला में विटामिन सी ऑरेंजेस से भी 20 गुना ज़्यादा होता है। विटामिन सी कोलेजन बनाता है, जो बॉडी को हील, ग्लो और इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाता है। कैसे लें? सुबह 1 स्पून आंवला जूस या फिर 1 फ्रेश आंवला। 7 दिन में ही गला और स्किन हेल्दीएस्ट फील होने लगती है। फोर्थ है दही। इम्यूनिटी का 80% पार्ट गट में होता है, इसलिए गट हेल्दी तो स्ट्रॉन्ग इम्यूनिटी। दही में प्रोबायोटिक्स होते हैं, जो गट बैक्टीरिया को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। इसको कैसे लेना है? लंच के साथ 1 बाउल दही डेली। ड्राई फ्रूट्स मिक्स। बादाम, अखरोट, किशमिश, अंजीर, ये सब विटामिन ई, हेल्दी फैट्स के बेस्ट सोर्स है। ये बॉडी के इनर स्ट्रेंथ, ब्रेन फंक्शन और इम्यून सेल हेल्थ को इम्प्रूव करते हैं। डेली 5 मिनट रूल। सुबह 5 बादाम, 1 अखरोट, 5 किशमिश और 1 अंजीर रात को पानी में भिगो कर लें, बहुत फ़ायदा होगा। तो ये थे 5 नेचुरल फूड्स जो इम्यूनिटी को अंदर से स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। आपको कुछ एक्सपेंसिव सप्लीमेंट्स की इसमें ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ये छोटे चेंजेस डेली रूटीन में ऐड कर लो। अगर आप चाहते हो तो मैं 7 डेज़ इम्यूनिटी डाइट चार्ट भी रेडी कर सकता हूँ। बस कमेंट में लिखो इम्यूनिटी चार्ट। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।